हेलो दोस्तों, ये हमारी वोल्टास की मशीन 12 HP की सिंगल आउटडोर है डबल पंखे में। हमारा एक डीसी कंप्रेसर हमारा ख़राब है, इसमें हमने एसी कंप्रेसर चला रखा है। अभी हमारी मशीन अच्छी चल रही है, हम इस पे 5 इंडोर चला सकते हैं। अभी कूलिंग भी ठीक है और बाकी भी सही चल रहा है। हमारा आउटडोर सर्विस का हो जाएगा तो और बढ़िया चलेगा। बाकी हम कंप्रेसर चेंज करेंगे तो बाकी दिखाएँगे सारे भाई। एक बार देख लो, स्पीड देखो भाई इसकी, स्पीड फ़ैन की हवा में उड़ा दिया मैंने। होगा इसमें। ये है मेरा चेला सोनू मोबाइल पर।